पाकिस्तानी शोबिज इंडस्ट्री की मरूफ अदाकारा हीरा मानी एक बार फिर सोशल मीडिया पर तनकीद की जर्द में है। इस बार वजह बनी इनकी बारिश में नीले रंग की साड़ी पहना हुआ फोटोशूट। अपनी बोल्ड तस्वीर और मुतनाज़ा बयानात के बायस अक्सर खबरों में रहने वाली हीरा मानी ने बारिश के मौसम में फोटोशूट कराया और साथ ही रोमानवी जुमला भी लिखा। मौसम बता रहा है शरारत किसकी है, बूंदे बता रही हैं हरारत किसकी है। लेकिन जैसे ही तस्वीर सोशल मीडिया पर आई, सार्फिन की तनकीद का तूफान आ गया। लोगों ने कहा मुल्क में बारिश और सैलाब से सैकड़ों अफराद जाँ बहक हो चुके हैं और ऐसे में फोटोशूट मुनासिब नहीं था। एक सारिफ ने लिखा, ये वक्त बोल्ड फोटोशूट का नहीं, मुल्क सोग में है। दूसरे ने कहा, आप स्टार हैं, बराए करम ऐसी पोस्टों से गुरेज करें। एक मदान ने याद दिलाया कि हीरा ने खुद कहा था कि वह ऐसे कपड़े नहीं पहनेगी जिन्हें बच्चे देखकर शर्मिंदगी महसूस करें। कुछ सार्फिन ने मशवरा दिया कि सादगी अपनाएं, बिल्कुल आयजा खान और मायरा खान की तरह। यह पहला मौका नहीं कि हीरा मानी किसी तनाजे का शिकार हुई हो। इससे पहले एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा था, मैं अपने शोहर मानी को दोस्त से छीन कर ले आई, जिस पर उन्हें सख्त तनकीद का सामना करना पड़ा। एक और मौके पर जब वो कंसर्ट में लाइव गाना गाने आई तो ऑफ बीट गाने और फैंस की हंसी का निशाना बनी। इसी तरह हीरा मानी ने कुछ मजहबी बयानात दिए जिन्हें बाद में सोशल मीडिया पर शदीद तनकीद का निशाना बनाया गया था। यानी हीरा मानी का कैरियर जितना ड्रामों में कामयाब रहा, उतना ही वो अपनी मुतनाज़ा हरकत और बयानात के बायस भी खबरों में रहती हैं। बारिश में नीली साड़ी का फोटो शूट हो या पुराने इंटरव्यूज, हीरा मानी के मदाह एक बात जरूर कहते हैं, वो ये कि हीरा अगर चाहें तो अपनी सादगी और टैलेंट से भी दिल जीत सकती हैं, मगर मुतनाज़ा हरकत इनकी मकबूलियत को नुकसान पहुंचा सकती हैं।